अस्सलाम वालेकुम। आज हम ज़बरदस्त से कपकेक्स बनाने जा रहे हैं और वो भी माइक्रोवेव में और वेरी शॉर्ट टाइम पे। आप देखेंगे कि कितने ज़बरदस्त से सॉफ्ट, स्मूथ एंड यम्मी कपकेक्स आप विद वंडरफुल डेकोरेशन के साथ आज हम प्रेज़ेंट करने वाले हैं। और इसके लिए जो मोल्ड हम यूज़ कर रहे हैं वो मार्केट में अवेलेबल है और इजीली आप किसी कंटेनर में भी बना सकते हैं। डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं और टाइमिंग्स जो है मैं तो 1 हाफ में बना रही हूँ, लेकिन माइक्रोवेव मोड में। लेकिन आप इसे नॉर्मल जो कुकिंग मोड है, डिफरेंट माइक्रोवेव्स का डिफरेंट है इट्स डाउलेंस। एंड इसमें जो है कुकिंग का जो ब्रेड का है उसमें आप 5 मिनट्स में भी बना सकते हैं। तो डिफरेंट जो उसमें दिया हुआ है हीटिंग सिस्टम और माइक्रोवेव का, उसमें आप टाइमिंग्स का भी डिफरेंट है। सो इस पे हम दूसरे वीडियो में बात करेंगे। तो लेट्स सी, वी आर गोइंग टू मेक अवर कपकेक्स। Okay, welcome to Sid's Kitchen, and today we are going to make cupcakes in microwave oven. So for this हमें क्या चाहिए है? We need eggs, 2 eggs, and butter, 4 ounce, and मैदा, all-purpose flour. ये 8 ounce है और इसको मेजरिंग कप से भी आप कर सकते हैं, लेकिन बेस्ट है कि heap full of spoon is 1 ounce. So if you will want to measure it, तो आप इस तरह इसको मेजर कर सकते हैं। और शुगर भी इक्वली होगी, जितना मैदा उतनी ही शुगर। सिर्फ क्वांटिटी इन दोनों की हाफ एंड हाफ होगी। 4 ounce पे 1 egg एंड 2 ounce बटर। एंड टीस्पून आपको लेने हैं 2 बेकिंग पाउडर, ठीक है। और कोको पाउडर हम लेंगे 2 टेबल स्पून। अब सबसे पहले हमें ये देखना है कि टीस्पून्स के डिफरेंट साइजेस हैं। दिस वन इज़ स्मॉलेस्ट एंड दिस वन इज़ क्वाइट गुड इनफ। तो हमें ये वाला टीस्पून लेना है, ये नहीं लेना है। एंड सेकंड वी हैव प्लास्टिक कपकेक्स डिज़ाइंड ये मोल्ड है, और ये अगर नहीं हो तो भी आप यू कैन हैव दिस डिफरेंट साइजेस कपकेक्स। ये देखिए बहुत प्रिटी हैं एज इट इज़। और आप किसी एक बोल के अंदर, जो प्लास्टिक बोल होते हैं, उसमें इनको फिट कर सकते हैं इजीली। ओके, देन यू कैन हैव बीटर हो तो ठीक है, नहीं तो आप हैंड विस्क से भी कर सकते हैं। और बटर अगर नहीं है देन आप जो है ऑयल भी ले सकते हैं। ये फिर आप इसी कप का इक्वली हाफ लेंगे। ऑयल अगर ले रहे हैं आप, वेजिटेबल ऑयल जो है आपका, कुकिंग ऑयल। सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट विथ बटर, शुगर एंड स्लाइटली देन एग्स एंड दिस फ्लोर। तो टिल देन आई एम गोइंग टू टेक अ ब्रेक। ओके जी, यहाँ हमारे पास अब ये 4 ounce आप देख रहे हैं कि बटर है। और इसी तरह जिस तरह मैंने आपको बताया है कि किस तरह आप हीप फुल ऑफ स्पून आप लेंगे, तो 4 ounce 4 हीप फुल ऑफ बटर आप ले लेंगे, ठीक है। तो हम इसको जो है थोड़ा सा बीटर से बीट करेंगे। इट्स ऑलरेडी मेल्टेड, ये मेल्टेड है पहले से। और अगर ये हार्ड है तो आपको थोड़ा सा इसे आहिस्ता आहिस्ता चलाते रहना है। और शुगर भी आप थोड़ी थोड़ी इसमें डालते जाएं और इसे बीट करते जाएं। और टिल देन हम ये जब तक शुगर बीट करते हैं उस वक्त तक के लिए मैं आपको मैंने आपको ये बताना था कि ये इस तरह की शक्ल में आ जाएगा। और ये जो हमने इसमें शुगर ऐड की है, तो ये आप खुद जो है ग्राइंड करें, और इसको कैस्टर शुगर कहते हैं और बाज़ार में भी अवेलेबल है। लेकिन आपको जो है ख़ुद करेंगे तो ये कॉस्टली नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये आप आराम से इसे घर में ही काम कर सकते हैं। और इसमें अब हम एक एक करके हम इसमें एग जो है ऐड करेंगे, ठीक है।
second egg. And this one. अच्छा, इसकी कंसिस्टेंसी तो इसी तरह की रहेगी, लेकिन इसका कलर थोड़ा सा वाइट हो जाएगा। टिल देन हम ये करें तो इसमें हमें एसेंस भी डालना है। अब हमारे पास डिफरेंट एसेंस है, अब डिपेंड्स ऑन ये लेमन है, लेकिन केक्स में ओके ये ग्रीन रोज़ है, मुझे पर्सनली ग्रीन रोज़ पसंद है। वनीला भी है, बनाना। आप बच्चों के फ्लेवर को देखते हुए, उनके टेस्ट को देखते हुए भी डाल सकते हैं। 1 2 3 to 4 ड्रॉप्स इस स्टेज पे आप डाल सकते हैं। अच्छा, मेरे पास इसका ये स्टैंड भी है, लेकिन मुझे ये बहुत कंफर्टेबल लगता है कि मैं अपने जब दिल चाहता है इसे मैं रोक लेती हूँ और करके आराम से सेट कर लेती हूँ। ये 8 ऑन्स मैदा है जो मैंने पहले से इस कप में मेजर किया हुआ है, और आप वैसे मेजरिंग कप से भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे 2 टीस्पून बेकिंग पाउडर, ठीक है। और उसके बाद हम इसको स्टेन कर लेंगे। वेल मिक्स वेल। और देख सकते हैं कितना फाइन आ गया है। और इसको पूरे को स्टेन करके और फिर हम उसके बाद इसको बैटर में मिक्स करेंगे। अच्छा जी, तो मैं अब इस ट्रे को ओवन में रखने जा रही हूँ, और 1 minute 30 seconds। अच्छा, ये आप देख सकते हैं कि इसमें आप ये टूथपिक डालेंगे तो बिल्कुल बिल्कुल क्लीन होकर निकल रही है, देखें। तो इनकी शेप जो है, क्योंकि ये हेलोविन शेप का पीछे से है, बैक साइड से इसका फेस है, इसको आप उल्टा करेंगे तो इसमें एक प्रिंट बना हुआ नज़र आएगा जो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। ये आप देख सकते हैं कि इसकी बैक साइड पे हेलोविन शेप इज़ सेम लाइक दिस। और ये मोल्ड जो है बहुत अच्छे स्ट्रॉन्ग जो प्लास्टिक के हैं और ये इजीली अवेलेबल हैं। इवन जो ये कप केक्स हैं ये भी प्लास्टिक में मिलते हैं। और ये आप देख सकते हैं कि साइज़ ऑफ केक एज ये नीचे से इसमें भी शेप बनी हुई है जो हेलोविन शेप है, लेकिन जो स्मॉल साइज़ थे उसमें ज़्यादा खूबसूरत है। लेकिन आप इसको इसमें भी सर्व कर सकते हैं, ठीक है। एंड इसको अगर हम कट करके देखें, इट्स वेरी स्मूथ, वेरी स्मूथ। आप देख सकते हैं कि कितना स्मूथ है ये। वेरी गुड, लुक एट दिस, द टेक्सचर इज वंडरफुल एंड वेरी यम्मी, very good. Okay, I have this black chocolate to spread on. So you can see here melted butter, double boiler. Okay, so we are going to melt chocolate, bar of dark black chocolate. Till then it's melting, we are going to plate the cakes. The chocolate is now melted and I'm going to spread over it slowly and gradually. And then on this,
And this is the final look with melted chocolate and cookies on the top.